तो दोस्तों छोटे छोटे बच्चे अंडों से बाहर निकलना हो चुके हैं चालू। जी हाँ दोस्तों, भरी बारिश के बीच हम फंस गए कॉलोनी के अंदर। देख सकते हैं बाहर गिर रहा है पानी, पर बर्ड्स को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर इनकी तो मस्ती चल रही है। और यहाँ देखिए कॉलोनी में भी हल्की हल्की सीढ़न आ रही है दोस्तों। ये देखिए यहाँ झूले पर बैठकर ये आराम से सो रहे हैं, इनको इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है। एक यहाँ ऊपर उल्टा लटका हुआ है और बाकी के बर्ड भी आप देख सकते हैं कितने आराम से यहाँ पर बैठे हुए हैं और मस्ती कर रहे हैं चारों तरफ। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, ये वाली मटकी है, इसके अंदर पर निकल चुका है यहाँ पर बच्चा, मतलब कि 2 बच्चे यहाँ पर निकल चुके हैं। देख सकते हैं आप कितने ही हेल्दी बच्चे हैं।